सर्दियाँ चालू हो गई हैं और आप सब चाहते हैं कि घर के ही नुस्खे से कुछ बनाया जाए जो सर्दी खांसी में फ़ायदा करे। तो उसके लिए हम लेके आए हैं आपके लिए जो सांदा, जो सर्दी खांसी और जुकाम में आपको फ़ायदा करता है। इसमें कई तरीके की जड़ी बूटी पड़ी हुई हैं, जैसे अडुलसा, सपिस्ता, यष्टि मधु, सौंफ, गिलोय, ज्वारांकुश, गजवा, खूबबाजी, हंसराज, गोल मिर्च, जूफा, उन्नाव और भी कई तरीके की जड़ी बूटी इसमें पड़ी हुई हैं। और इसको लेने का तरीका ये, आप 1 गिलास गर्म पानी में डाल दें और जब पानी सूख कर आधा हो जाए तो इसे छान के आप पिएं 2 से 3 टाइम और देखेंगे आप इसके फ़ायदे। थैंक यू।